हेलो दोस्तों, मैथ कंपटीशन एकेडमी में आपका स्वागत है। तो हम दोस्तों साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज कर रहे थे और पहले 47 क्वेश्चन कर चुके हैं। आज 48 से स्टार्टिंग करते हैं। देखिए 48 में क्या बोला हुआ है। क्वेश्चन नंबर 48 में मैं गिवन है कि चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की गई 12,000 रुपये की धनराशि 5 वर्ष में दुगनी हो जाती है। चक्रवृद्धि ब्याज का कंसेप्ट है दोस्तों। तो 20 वर्ष बाद यह कितनी हो जाएगी। देखिए मान लो राशि 100 रुपये मान लेते हैं। 100 रुपये 5 वर्ष में दोस्तों दुगने हो जाते हैं, 200 रुपये हो जाते हैं। लेकिन हमें 20 वर्ष, इसने बच्चा 20 वर्ष बाद ये कितनी होगी। वैसे हमें धनराशि 12,000 गिवन है। अब आप इसको छोड़ दें, मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ, 100 रुपये मान रहा हूँ तो 200 हो गई। तो अब आप देखें वो दुगनी हो रही थी ना दुगनी हो रही थी तो दुगुना करते चले जाओ। तो ये फिर कितनी हो जाएगी 400, इसका दुगुना करो फिर 800 और इसका दुगुना करो फिर 1600, फिर दुगुना करो 3200। लेकिन ध्यान देना 20 वर्ष तक जाना है, यानी 5 साल यहाँ लगे 10, 5 यहाँ लगे 15 और 5 यहाँ लगे, यानी 20 साल में वो 1600 रुपये होगी। राशि कितनी होगी 1600 रुपये। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि 12,000 रुपये की धनराशि। क्वेश्चन में गिवन है एक वैल्यू 12,000 रुपये और हमने कितनी माननी थी राशि 100 रुपये। कितनी माननी थी 100 रुपये। हमसे बोल रहा था कि 20 वर्ष के बाद यह कितनी हो जाएगी, गुणा में कर दो आप 1600 रुपये, 1600 से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि हमारे हिसाब से 1600 हो रही है ना। आप लोग दोबारा देखें, क्वेश्चन में एक वैल्यू की हो ना 12,000 रुपये की धनराशि, हमने धनराशि 100 की माननी थी। तो 12,000 बटे 100 और जो पूछ रहा 20 वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, तो 20 वर्ष बाद तो 1600 हो रही ना, तो मल्टीप्लाई 1600 कर दो। चलो अब 2 जीरो से 2 जीरो काट दो, 16। अच्छा कितनी जीरो आ गई दोस्तों, 3 जीरो तो वैसे ही आ जाएगी आप लोगों की। और 16 दूनी 32, 3 16 और 3 19, तो 1,92,000 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, डी इसका राइट आंसर होगा 1,92,000। अच्छा कंसेप्ट था, अच्छा क्वेश्चन था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पर। चले 49 से पहले 50 करा देता हूँ, थोड़ा सा 49 कैलकुलेशन बेस्ड है, 50 के तुरंत बाद लेंगे दोस्तों। पहले आप 50 समझ लो। क्या समझ लो, क्वेश्चन नंबर 50 में क्या गिवन है, साधारण ब्याज पर दी गई कोई धनराशि 2 वर्ष में 880 और 3 वर्ष में 920 हो जाती है। 3 वर्ष में कितनी हो रही है 920 रुपये और 2 वर्ष में कितनी हो रही है दोस्तों, 2 वर्ष में हो रही है 880 रुपये। कितनी हो रही है 880 रुपये। दोबारा देखें, साधारण ब्याज पर दी गई धनराशि 3 वर्ष में 920 और 2 वर्ष में 880 हो जाती है। धनराशि पूछ रहा है, मूलधन आप लोगों से पूछ रहा है। इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या होता है दोस्तों, इधर तो टाइम होता है, इधर ये अमाउंट गिवन होता है, मिश्र धन होता है। इधर 3 वर्ष में 920 हो जाती है, हो जाने का मतलब अमाउंट आपको गिवन है। फिर क्या करते हैं हम इनका अंतर कर लेते हैं, यहाँ 1 वर्ष का अंतर आ जाएगा और यहाँ पर इसका अंतर करेंगे तो 0 12 में 60 गया 4, 40 रुपये। ये हमारा ब्याज आया दोस्तों, 1 साल का ब्याज आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 1 साल का हमारे पास ब्याज आ गया। लेकिन आप क्या, या तो 2 साल का निकालो या 3 साल का, मर्जी है। चलो मैं 2 साल का ब्याज निकाल लेता हूँ। 2 साल का ब्याज यहाँ ऐसा ही लिख दूँ दोस्तों, कोई दिक्कत तो नहीं। आपको पता रहेगा कि ये जो 1 साल का जो 40 आया ब्याज आया, तो 2 साल का कितना हो गया 80 रुपये ब्याज। 2 साल का कितना हो गया 80 रुपये ब्याज। अब आपसे मूलधन पूछ रहा था, तो मूलधन अब आप 880 जो कि आपका अमाउंट था, इस अमाउंट में से ब्याज घटा दो। मिश्रधन में से अमाउंट, मिश्रधन में से अगर आप ब्याज घटा दोगे 800 रुपये, तो आपका मूलधन ही तो बचेगा दोस्तों। तो आंसर तो 800 रुपये आएगा। आप चेक कर सकते हैं, 50 का डी हो जाएगा 800 रुपये। एक बार मैं दोबारा बता दूं आप लोगों को, 3 वर्ष में 920, 2 वर्ष में 880, तो इनका अंतर करो 1 साल, इनका अंतर करो 40। जो ये 40 आया ध्यान रखना, ये ब्याज आया। ये क्या आया, ब्याज आया। फिर 2 वर्ष का निकाल लो 80 रुपये। अब 2 वर्ष, अब ये अगर आप 2 वर्ष का निकाल रहे तो 2 वर्ष वाले ही मिश्रधन में से घटाना। अगर आप ब्याज 3 वर्ष का निकाल रहे तो 3 वर्ष वाले ही मिश्रधन में से घटाना, आपका मूलधन आ जाएगा। सेम एज इट क्वेश्चन था आपका 49। अब 49 आप सीख सकते हैं। 49 में क्या बोला हुआ है, 49 में बोल रहा है कि कोई धनराशि कोई 2.5 वर्ष का मतलब 2.5 वर्ष में 2.5 वर्ष में हो जाती है 1,012 रुपये। और दोस्तों 4 वर्ष में कितनी हो रही है, 4 वर्ष में हो रही है 1067.2 रुपये या 20, जो मर्जी लिख लेना, कोई दिक्कत। 1067.2 रुपये हो जाती है। तो यहाँ पर करना, यहाँ पर कितना टाइम लगा, 4 में से 2 गया 2 और 0.5 जाएगा, तो 1.5 वर्ष में ये हमारी हो रही है। तो ये तो 0.2 ऐसे ही बचेगा जी। 7 में से 2 गया 5, 6 में से 1 गया 4, तो ये आपका आ गया दोस्तों 45.2। दोबारा देखिए 0.2 एजिटी, 7 में से 2 गया 5, 6 में से 1 गया 5, 45.5। लेकिन आपको तो या तो 2.5 में निकालो या 4 में निकालो। तो मैं क्या काम करता हूँ, डाइवर्स में निकाल लेता हूँ। कितने में निकाल लेता हूँ, ये जो आपका आता है ना, ये घटा करके तो टाइम आता है, यहाँ लिख भी देता हूँ। तो टाइम आया दोस्तों, और ये हमारा साधारण ब्याज आया 45.2। तो 2 वर्ष का कितना आ जाएगा, सॉरी डाइवर्स का 45.2 गुणा में 2.5 और अपोन में 1.5। अब देखो 1 पॉइंट से 1 पॉइंट तो कट जाएगा। अब आप क्या काम करो, 5 पे काट लो, 5 5 25, 5 3 15। अब 3 पर इसको काट सकते हो आप लोग, 5 4 9, 5 और 4 9, 5 और 4 5 4 9 और 2 11, कटेगा नहीं तो फिर क्या करें, कोई बात नहीं, नहीं कट रहा तो 5 दूनी 10, 5 दूनी 10। चले 3 नहीं, 3 तो आपका एजिटी था दोस्तों, 5 दूनी 10, हासिल 1 5 5 25, 1 26 2 और 26 2, 5 का 20 और 2 22, 160 अपोन में 3 और पॉइंट 1 से पहले कितने से था, पहले पॉइंट 1 से पहले, पॉइंट ये तो कट जाएगा। तो आपका जो आया दोस्तों 226/3 आया। कितना आया, 226/3 आया है आपका। ये क्या है आपका, ये आपका 226/3 आपका ये आ गया है
तो देखिए दोस्तों थोड़ी सी कैलकुलेशन अपनी मिस्टेक हो चुकी है। आप दोबारा देखिए दोस्तों, ये जो 1.5 वर्ष में हमने जो ब्याज निकाला है गलत हो गया। 6 में से 2 गया 5 और 6 में से गया 5, 55.5 आता दोस्तों, ये ध्यान देंगे 55.5 आता। तो मैं अब ये जो 2.5 वाला है ना, इसको आप थोड़ा सा छोड़ देना, यानी 1.5 वर्ष में हमें 55.2 का ब्याज मिलता है। तो अब 2.5 में निकालो दोस्तों, अब ठीक होगा। तो 55.2 गुणा में ऊपर करो 2.5, 2.5 और नीचे कितना कर दो 1.5, 1.5। अब काट लो, पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा, 5 पंजू 25, 5 3 15। अब आप 3 से इसको आराम से काट पाओगे। ठीक है, 3 से काटोगे तो आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर देखिए आप लोग, ये काट देता हूँ इसके सामने। 3 एकम 3 25, 3 एकम 3 और 2 25, 3 अट्ठे 24, 3 चौके 12, तो 18.4 मल्टीप्लाई 5 हो रहा है दोस्तों। तो 5 से कर लेना, 5 चौका 20 2 और 18 पंजे 90 और 2 92, तो 92.0 कितना हो जाएगा 92.0। और 92.0 मतलब 92 रुपये का ब्याज मिलेगा। कितने का ब्याज मिलेगा दोस्तों, इसको समझना आप लोग। ये जो आपको मिला ना 2.5 वर्ष में, ये साधारण ब्याज मिला है, इसको यहाँ लिख देता हूँ ऐसा ही, 92 रुपये का ब्याज मिला 2.5 वर्ष में। अब हमारे पास तो 2.5 वर्ष में मिश्र धन हमें दे रखा है 1012 रुपये, यही देखे हमें अमाउंट दे रखा है। तो जब हमें यहाँ पर मिश्र धन दे रखा है, अमाउंट दे रखा है, तो आप लोग यहाँ से मूलधन नहीं निकाल सकते क्या। मूलधन का फार्मूला आप जानते हैं ना, अमाउंट माइनस साधारण ब्याज, यही कर रहा हूँ दोस्तों। मूलधन का फार्मूला अमाउंट माइनस साधारण ब्याज, मूलधन मिश्र धन में से ब्याज घटा दो। तो आपका मिश्र धन कितना 1012 और इसमें से कितना घटाना है 92 रुपये। कितने घटाने 92 रुपये, तो 0 और 11 में से देखिए 2 में से 2 गया 0, 11 में से 9 गया 2 और 920 कितना आ गया 920 आपका क्या आ गया दोस्तों, मूलधन आ गया। अब जब 920 आपका मूलधन आ गया, अब रेट निकालने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ब्याज आपके सामने पड़ा, मूलधन आपके सामने पड़ा। तो आप क्या करोगे दोस्तों, आप क्या काम करेंगे, चले मैं आपको यही बता देता हूँ। अब इस पर कॉपी पर ही इस क्वेश्चन को समझा देता हूँ। देखिए अब क्योंकि आपके सामने ब्याज कितना है 92 का, तो ब्याज गुणा में 100, मूलधन कितना है 920 और टाइम क्या था, ये टाइम किसका था ये दोस्तों 2.5 वर्ष का था, मल्टीप्लाई 2.5 कर दो तो आपके सामने यहाँ क्या आ जाएगी, रेट आ जाएगी। तो देखिए आप लोग एक काम करें, 1 0 से 1 0 काट ले, 92 से 92 को काट ले, और ये जो पॉइंट हटाओगे तो ऊपर 10 और चल जाएगा, और इसको काटोगे देखिए 10 गुणा 10 100, तो 25 से कम 25, 25 चौका 100 पूरा कट जाएगा। तो 4% रेट आ जाएगी। कितनी आ जाएगी 4% आ जाएगी। नहीं समझ आए तो दोबारा देखें, 92 ब्याज गुणा 100 अपन में मूलधन गुणा टाइम, तो आप इसको कैलकुलेशन करोगे तो 4% आपका आराम से आ जाएगा। चले ठीक है दोस्तों, थोड़ा कैलकुलेशन गड़बड़ हो गई थी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 लेने के बाद क्वेश्चन नंबर हम ले लेते हैं 49 हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 50 हमने कर चुके हैं, 51 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में देखो क्या गिवन है। 51 में हमें गिवन है दोस्तों कि हाँ, साधारण ब्याज की दर से कोई धनराशि 10 वर्ष में स्वयं की दुगुनी हो जाती है। ठीक है भाई, 10 वर्ष में स्वयं की साधारण ब्याज की दर से कोई धनराशि चलो अब 10 लिख लिया, 10 ही मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। 10 है तो दुगुनी हो जाती है, 10 से दुगुनी 20 रुपये हो गई। अब कह रहा है कि ये 10 वर्ष में हुई, कितने में हुई 10 वर्ष में हुई, तो वह राशि स्वयं की 3 गुनी कब होगी, तो 10 से 20 होने में 10 का ब्याज मिल रहा है, 10 जोड़ दो इसमें तो 30 होगी ना, तो 30। अब यहाँ पे कितने लगे 10 साल लगे उसको लगने में, 30 होने में, 10 का 3 गुणा 30 होता है, तो 10 और 10 20, तो कितना टाइम लग जाएगा उसको 20 वर्ष लग जाएगा। ये तो क्वेश्चन आसान है, कैलकुलेशन बेस्ड नहीं है, बिल्कुल सिंपली क्वेश्चन है। यानी 10 रुपये 10 साल में 20 रुपये हो जाते हैं, तो 10 से 20 में 10 का ब्याज मिल रहा है, प्लस 10 करोगे तो 30, 10 का 30 गुणा, तो 10 साल यहाँ लगे, 10 साल यहाँ लगे, तो टोटल 20 वर्ष लग गया इसमें तो टाइम, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 52 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में देखिए क्या गिवन है। यदि किसी धनराशि पर 5% वार्षिक दर से 4 वर्ष और 3 वर्ष के साधारण ब्याज का अंतर 42 रुपया तो धनराशि होगी। दोस्तों जो आप लोगों से पूछा जा रहा है ना, धनराशि पूछ रहा है, उसको एक्स मान लो, धनराशि को क्या मान लो, एक्स मान लो, क्योंकि हमें ब्याजों का अंतर दे रखा है। तो ब्याज निकाल लो, आप क्या निकाल लो, ब्याज। मान लो हमने मूलधन एक्स मान लिया, तो मूलधन गुणा में दर कितनी है 5%, 5/100 और टाइम कितना 4। फिर वही सेम है, मूलधन तो वही 5 रुपये है, मूल और रेट भी वही 5% है, लेकिन अब की बार टाइम 3 वर्ष था। यहाँ बोला हो ना, टाइम में तो देखो रेट तो 5% थी, यहाँ टाइम एक बार 4 लेना, एक बार 3 लेना, ये भी ब्याज ये भी ब्याज, और हमें दे रखा ब्याज का अंतर। और ब्याज का अंतर कितना मिलता है हमें ब्याज मिलता है दोस्तों 42 रुपये का। कितने का मिलता है 42 रुपये का। तो अब आप इसको सोल्व करो। आप सोल्व कैसे करोगे, देखें जल्दी से करने के लिए सोल्व, तो 5 से काटो तो ये 20, 5 से यहाँ काटो तो ये 20। अब आप लोग करो इसको, ये हो गया 4x बटे में 20 और ये हो गया 3x बटे में 20 और बराबर में 42। तो एलसीएम आपको लेना ही आता है, तो ये हो गया आपका 4x में से 3x गया, x बटे 20 कितना बचेगा, x बटे 20 बराबर में 42। तो x आएगा आपका 42 गुणा में 20, तो 42 दूनी 84 यानी 840 रुपये। तो मूलधन कितना था आपका 840 रुपये, 2 दूनी 4 8, 2 दूनी 4 4 दूनी 8, 840 रुपये। दोबारा देखें, मूलधन को x मान ले, ब्याज का अंतर देर का कैलकुलेशन कर ले। ठीक है, इस प्रकार से आप जल्दी भी कर पाएंगे। 53 पर आए, 53 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा दोस्तों।
53 इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे। एसएससी में 2005 में आया। 3000 रुपये को 2 भागों में उधार दिया गया। पहले भाग को 8% वार्षिक दर पर 4 वर्ष के लिए, दूसरे भाग को 6% दर से 5 वर्ष के लिए उधार दिया गया। यदि दोनों भागों के ब्याज में अनुपात 8:5 का, अब की बार साधारण ब्याज तो गिवन है दोस्तों, लेकिन साधारण ब्याज का अनुपात दे रखा, तो आप भी साधारण ब्याज निकाल करके अनुपात में रख दो, आंसर आपका आ जाएगा। तो क्या करो, 3000 रुपये को 2 भागों में बांटा, तो पहले भाग को x मान लो, पहले भाग को क्या मान लो, x, पहले भाग को x मान लो। तो अगर पहले भाग को x मानना तो साधारण ब्याज मूलधन गुणा दर, दर कितनी है दोस्तों 8%, और गुणा में टाइम कितना है 4, तो बटे 100। अब आपको क्या बोलना था, अब दूसरा भाग, अब पहला भाग अगर x मानना, टोटल 3000 रुपये थे, 3000 रुपये पहला भाग हमने x मानना, तो दूसरा भाग कितना बचेगा दोस्तों 3000 माइनस x। ये तो बेसिक है, आपको अंडरस्टैंडिंग कितनी होनी चाहिए। दूसरा भाग क्या बचेगा 3000 माइनस x। अब हम ब्याज ही निकाल रहे हैं 6%, रेट है 6%, टाइम है 5 बटे में 100। और हमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मैंने ब्याज का अनुपात ले लिया, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ब्याज का अनुपात गिवन था 8:5, तो क्या रख दो 8/5। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं दोस्तों, ट्रिकली क्वेश्चन नहीं बनते एग्जाम के अंदर। अब ये ध्यान रखें, कंसेप्ट वाइज क्वेश्चन बनते हैं। अब आपको पता होना चाहिए दोस्तों, क्या पता होना चाहिए, मैं यहाँ बताता हूँ एक बार आपको। 1/2/3/4, अगर ये 4 से दिया हो ना, तो होता है एक्चुअली में क्या है, एक्चुअली में क्या होता है, 1 की गुणा 4 से होती है और अंदर के अंदर गुणा होती है, अंदर के अंदर गुणा होती है, तो यानी पहला की गुणा चौथे से होती है, और दोस्तों दूसरे की गुणा तीसरे से होती है। आपको ये पता होगा ना, बाहर की बाहर और अंदर की अंदर। तो होता क्या है दोस्तों, पहला तो आप लोग एक काम कर सकते हैं कि पहले की गुणा, यानी मेरा कहने का मतलब क्या है कि बाहर की बाहर होती है, अंदर की अंदर होती है, तो ये 100 से 100 आप कैंसिल हो जाएगा, इसमें टाइम खराब नहीं करना। यानी चौथा जो है, चौथा दूसरे को काट देता है, दूसरे से चौथा कटेगा, तो आपका क्या बचेगा 32x बटे में 6×5 30। देखिए 6×5 30, 4 जीरो तो यही आ गई, 1 2 3 4 30, 6×5 30 और 3 3 9, तो ये तो 90,000 माइनस में 30x। ये कैलकुलेशन आप कर लोगे ना, 100 से 100 काट देना, तो इधर बचेगा 8/5। अब क्रॉस मल्टीपल कर दो, x 5 दूनी 10, 5 3 15 160x। दोबारा देखिए 5 दूनी 10 और 5 3 15 160x, और बराबर करोगे तो 9 72 7,20,000 रुपये, तो ये आ जाएगा आपका। और माइनस करोगे 8 3 24 240x। अब x वाले एक तरफ कर लो, तो 0 24 और 6 30 और 10 40, ये तो हो जाएगा दोस्तों 400x। और इधर था 7,20,000 रुपये, 7,20,000, 2 जीरो से 2 जीरो काट देना आप लोग, 4 से काट लेना, 4 से काटोगे तो कितना आएगा दोस्तों 18 चौक 72, 18 चौक 72, 2 जीरो के 2 जीरो, तो x बराबर 1800 रुपये। यानी जो इसका एक पहला भाग था वो 1800 रुपये था। कितना था 1800 रुपये। हम चेक कर सकते हैं हमारा आंसर कितना 1800 रुपये। आप लोग कर पाएंगे इसको 53 को। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों। मैं एक बार आपको दोबारा समझाऊं तो इसमें था कुछ नहीं, कैलकुलेशन तो देखो आपको करनी पड़ेगी। अब आप लोग क्या करें, ब्याज निकाल करके अनुपात में रख ले, 100 से 100 कट जाएगा। ये आपको पता होना चाहिए कि बाहर की बाहर होती है, अंदर के अंदर होती है, तो चौथे से दूसरा आपका कट जाता है और पहले से तीसरा कटता है। ध्यान रखना, पहले से तीसरा कटता है और दूसरे से चौथा कटता है। ये मैं आपने बताया, देखो पहले से क्या कटता है, मैंने यहाँ क्या काम किया, दूसरे से किसको काट दिया, चौथे से दूसरे को काट दिया। आप लोग देख रहे हैं ना, चौथे से दूसरा कट सकता है ना, कटने को तो चौथे से तीसरा भी कट सकता है, लेकिन यहाँ 100 से 100 काटने का मेरा मोटिव क्या था कि आप लोग जल्दी काटे, नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इनको भाग में बदलना पड़ेगा, भाग को गुणा में बदलना पड़ेगा, फिर नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे। इतना टाइम एग्जाम में नहीं होता, आप इससे याद रख सकते हैं। चले क्वेश्चन नंबर 54 ले लेते हैं। 54 में क्या बोला हुआ है, 54 भी आपके लिए अच्छा कंसेप्ट वाला क्वेश्चन है। यदि 3 वर्ष के बाद पी का हिस्सा 5 वर्ष के बाद क्या होगा, हिस्से के बराबर हो, चक्रवर्ती ब्याज की दर 5% हो, क्या होगा, हिस्सा 1682 रुपये में क्या होगा। ध्यान देंगे यहाँ पर चक्रवर्ती ब्याज का कंसेप्ट है, तो आप एक काम करो, चक्रवर्ती ब्याज ही निकाल लो। क्या निकाल लो, चक्रवर्ती ब्याज ही निकाल लो। चक्रवर्ती ब्याज का फार्मूला आप जानते हैं, मूलधन P, मूलधन गुणा में 1 प्लस में रेट कितनी है, रेट तो दोस्तों चक्रवर्ती ब्याज की 5% लेनी है। कितनी लेनी है, 5%, तो 5 बटे में 100। टाइम कितना है पहले का, तो P हमने मूलधन मानना है, इसका तो 3 वर्ष है, और बराबर में मूलधन गुणा में 1 प्लस में रेट, वही 5% थी, लेकिन अब की बार टाइम 5 वर्ष था। और मैंने इनको क्यों बराबर लिखा, क्योंकि मैं बोला हुआ ना 3 वर्ष बाद P का हिस्सा 5 वर्ष बाद क्या हो गया, हिस्से के बराबर है, यानी बराबर है। तो यानी आप लोग देख पा रहे हैं, इनका जो चक्रवर्ती ब्याज है मैंने वो क्या कर दिया, आपका बराबर कर दिया। तो अब आप क्या काम करो, काट लो, 5 से काटोगे तो 20, 5 से काटोगे तो 20, तो ये कितना हो गया दोस्तों, 20 से कम 20, 21 बटे 20 की पावर यहाँ तो हो गई 3, और यहाँ पर P नहीं, सॉरी क्या होगा हिस्सा था, तो क्या हो, कितना हो गया, काटोगे तो वही 21 बटे 20 की पावर 5।
अब इसका क्या मतलब है दोस्तों, इसका मतलब ये है पी बटे क्यू को मैं एक तरफ करूँगा, बाकी एक तरफ। देखो यहाँ 21/20 3 बार है, 21/3 5 बार है, तो 3 बार तो कट ही जाएगा ना आप लोगों का, 3 ये 3 तो कट ही जाएगा, तो उधर 21/20 कितनी बार बचेगा दोस्तों, आप खुद समझदार है, 2 बार बचेगा, या 5 में से 3 घटा लेना, पावर का पता लग जाएगा कितनी आपकी बची है। 21 का स्क्वायर 441 और 20 का स्क्वायर 400, 20 का स्क्वायर 400। अब एक वैल्यू हमेशा क्वेश्चन में देता है, मैंने कई बार आपको बता रखी बातें, मैं एक ही कंसेप्ट से करा रहा हूँ सारे क्वेश्चन। तो देखें एक क्या होगा इसका 1682 रुपये में क्या होगा, 1682 रुपये में क्या होगा, तो मैं इसको 1682 रुपये को थोड़ा सा 1 मिनट के लिए आप लोग रुके, हल्का से यहाँ ले लेता हूँ, अब हो जाएगा बिल्कुल 1682 रुपये में। तो ध्यान देने की आवश्यकता है दोस्तों, 1682 रुपये में एक वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, 1682 रुपये में क्या होगा, जिक्रा पी और क्या होगा, यहाँ पर ये टोटल धनराशि दे रखी 1682 रुपये, तो यहाँ टोटल धनराशि 841 होगी, कितनी होगी 841, और हमसे क्या होगा हिस्सा मांग रहा, क्या होगा हिस्सा, तो 400 मल्टीप्लाई 400 से कर दो, तो ये 2 से कट गया पूरा, तो ये क्या होगा हिस्सा अपने आप ही आ गया, 400 दूनी 200, 400 गुना 2 800 रुपये, तो क्या होगा हिस्सा कितना हो जाएगा 800 रुपये हो जाएगा। 54 का अपन से चेक कर सकते हैं, 54 का आंसर आपका 800 रुपये हो जाएगा। बस आपको ये पता होना चाहिए कि जो क्वेश्चन में हमें वैल्यू देता है ना वो हमें क्या दे रखी है। वीडियो पसंद आ रही हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू।